सर सक्सेस हार्ड वर्क करके मिलती है स्मार्ट वर्क करके? स्मार्ट वर्क करके। कैसे? स्मार्ट वर्क इंक्लूड्स हार्ड वर्क। कहां पर हार्ड वर्क करना है, कहां पर नहीं करना है, ये स्मार्ट वर्क का पार्ट है। सिर्फ हार्ड वर्क से कुछ नहीं होता। अगर होता तो रिक्शे वाले सबसे ज्यादा अमीर होते हैं।